की सलामती हो। बाइबल में बताती है कि जब यकूब के बेटे केनान में वापस आए यूसुफ की खबर लेके कि यूसुफ जिंदा है, तो जो यकूब था वो सुनकर उसका दिल जो है वो सुन्न हो गया, क्योंकि वो इनकी बातों का यकीन नहीं करता था जो इन लोगों ने यकूब के साथ किया, इसलिए वो इनकी बातों पे यकीन नहीं करता था। लेकिन जब यकूब ने वो सारी चीजें, वो गाड़ियां जो इन लोगों को लेने के लिए आई थी देखी, तो वो खुश हुआ और उसने कहा कि अब देर ना करो और मुझे जल्द अपने बेटे के पास ले चलो। तब उन लोगों ने जल्दी से यकूब को लिया, अपना माल मवेशी लिया, अपनी सारी चीजें ली और मिस्र की तरह रवाना हुए। तो वहां पर रास्ता में खुदावंद के बंदा ने, यकूब ने जो है वो कुर्बानियां दी कि मेरा बेटा मिल गया। मुझे यकूब की ये बात बड़ी अच्छी लगी कि जब भी कहीं भी वो गए तो उन्होंने सबसे अव्वल जो दर्जा है वो खुदा को दिया, उन्होंने कुर्बानियां की खुदावंद के लिए। तो खुदावंद ने रोया में यकूब को कहा कि तू मिस्र जाने से घबरा नहीं, मैं तुझे वहां पर एक बड़ी कौम बनाऊंगा। तब वो वहां से रवाना हुए और जब यूसुफ को पता चला कि मेरा बाप जो है वो आ रहा है, तो वो आगे से अपने रथों को लेकर जश्न के इलाका में जाके अपने बाप के इस्तकबाल को गया। और वहां पर जब वो मिले तो एक दूसरे को गले लगा के रोने लगे। ये थी बाप और बेटे की मोहब्बत मेरे अजीजों। यहां पर बाइबल हमें सिखाना चाहती है कि देखिए कितनी लंबी जुदाई थी, जो एक मुलाकात ने वो तमाम जुदाई खत्म कर दी। आज मेरा और आपका खुदावंद खुदा हमारे दरमियान जो जुदाई चल रही है वो खत्म हो सकती है। वो खत्म कैसे होगी? वो इस तरह से खत्म होगी कि हमें अपने आप को पाक साफ करना है, उसके हुक्मों पर चलना है, खुदावंद के आइन को तोड़ना नहीं बल्कि उसके हुक्मों को पूरा करना है। खुदावंद हम सबको आज उसके हुक्मों को पूरा करने की तौफीक अता करें। गॉड ब्लेस यू ऑल।